टूट जाएगा। आपको वीडियो बनानी है? स्टूडेंट है, हमारे पास पैसे ही नहीं, आप कर दो ना फ्री का। ओए ओए म्यूजिक। हेलो गाइज, वेलकम बैक टू साहिल ब्लॉग्स। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? होप करता हूँ अच्छी होगी। आज मेरे साथ है सिप्टेन। तो आज हम एक पब्लिक रिएक्शन पे वीडियो शूट करने जा रहे हैं, तो ये मेरी मदद करेगा उसमें। तो देखते हैं या पब्लिक उसके लिए हम पहली बार एक रिस्क लेने जा रहे हैं। तो चलते हैं बिना कुछ सोचे पब्लिक के बीच में। चलो तो भाई निकलते हैं हम। तो अभी हम कुछ इस तरीके की लोकेशन पे आपको बता देते हैं। से जा रहे हैं परेड साइड की तरफ। तो देखते हैं वहाँ पे अगर हमें कुछ मिलता है तो आपको ज़रूर बता दें। मिलता है कुछ तो मिल जाएगा यार, कुछ मतलब कोई कंटेंट अच्छा सा मिल जाएगा। अच्छा क्यों मेगा मार्ट में चलें? विशाल के अंदर चलें, लेकिन वहाँ पे कैमरा अलो नहीं करते यार, एक दिक्कत है वहाँ बस। नहीं तो हम करते थे। हाँ नो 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 नो। अभी मैं तो सिप्टेन दोनों आए थे यहाँ पे पार्क में, और हमें समझ ही नहीं आ रही यार यहाँ पे कैसी वीडियो बनाए। सब लोग ऐसे ही बैठे हुए हैं, कोई बातें कर रहा है, कोई कुछ, कोई सोया हुआ है। 754985 ये नंबर आप चला रहे हो ना? जी जी। आपको पता ही होगा ये जियो के नंबर का रिचार्ज खत्म था। हाँ, खत्म हो गया। हाँ जी सर, उसके लिए कॉल कर रही हूँ। कंपनी उसकी लास्ट डेट शो कर रही है, आज की वैलिडिटी खत्म है। आपकी कम कुछ आप दीदी पैसे ही नहीं हमारे पास। चुप करना भाई। कर देंगे दीदी, स्टूडेंट है, हमारे पास पैसे ही नहीं, आप कर दो ना फ्री का। अभी तो नहीं हो सकता फिलहाल, आपको ही करवाना पड़ेगा। तो छोटा पैकेज छोटा करवा लो। नंबर जम्मू कहाँ पे रहते हो आप? जम्मू रहते कहाँ पे हो आप? सुबह ये जो बंदा आप देख रहे हो, इसकी शॉप पे आए हुए हैं हम, ठीक है। ये पहले भी मेरे व्लॉग में आता ही रहा है, आज भी आए। तो इसकी दुकान पे हम एक ऐसी खतरनाक चीज़ बताने जा रहे हैं आपको, आप खुद हैरान रह जाओगे। सो एलिगेंट, सो ब्यूटीफुल, जस्ट लुकिंग लाइक अ वाओ, मंजेता कलर वाओ। अभी मैं इनसे पूछता हूँ स्कूल बारे में या घर पे बैठना? क्या तुझे क्या लगता है, हॉलीडेज और होनी चाहिए थी या नहीं होनी चाहिए थी? बिल्कुल होनी चाहिए थी भाई। ये तो खुश है, दूसरे का इंट्रोडक्शन लेते। शोएब बताना, हॉलीडेज होनी चाहिए थी या नहीं होनी चाहिए थी? होनी चाहिए थी। मैं तो बोलता हूँ लॉकडाउन ही लग जाए। भाई ये तो बोल रहे हैं लॉकडाउन लग जाए, मैं सोच रहा बोलेंगे कि स्कूल लगना चाहिए। ये तो बड़े ही अल्ट्रा प्रो मैक्स बंदे हैं। आपको वीडियो बनानी है? कोई चक नहीं मार रहा है। मुर्गी ये चीज क्या है? टूट जाएगा छोटी। कोई नहीं, ये वीडियो बनाने के लिए आपको यूट्यूब पे जाने 8:30 फिर पता है आपका बोल रहे हैं ना। 100 रुपया दूंगी। ऊपर कहाँ जा रहे हो? ऊपर कहाँ जा रहे हो? 100 रुपया दूंगी। हाँ टोटल आई चेक पोर्ट भर ले। किसने बोला? हैं? क्या बोलती है? मैंने बोला क्या नाम है कुत्ता? सीरे तो रे। मतलब मैंने सोचा था पब्लिक रिएक्शन शूट करेंगे, लेकिन नहीं, क्यों मैंने थोड़ा सा रिएक्शन मतलब तो शूट करने की कोशिश की, लेकिन मेरे पास जो माइक था ना, वो मेरा माइक नहीं, गुम हो गया होगा, मिल ही नहीं रहा मुझे। तो बाकी लोगों की आवाज़ ज़्यादा आ रही है, मेरी आवाज़ उसमें कम आ रही थी, इसलिए मैंने वो बंद कर दी। यहाँ पे मैं शॉप पे आया, यहाँ पे मैंने इतना एंजॉय किया। यहाँ पे वो छोटे छोटे बच्चे आ गए, उन्होंने बहुत हंसाया यार, वो बहुत फनी कभी यहाँ से ऊपर जा रहे हैं, कभी नीचे आ रहे हैं। वो आंटी को उन्होंने बहुत तंग किया। तो यार अभी हम चलते हैं। तो यहाँ पे शॉप पे टाइम का पता ही नहीं चल रहा, 2:30 बज गए। ठीक है, अल्लाह हाफिज़। सिप्टेन चलिए। खंडू डॉन। हाँ खंडू डॉन चलिए।
सो भाई अभी हम एक पहुंच जाते हैं एक रेस्टोरेंट में, और जो ये मेरे साथ भाई बैठा हुआ है ना, ये इतना चालाक है ना, आंखें ऐसी टेढ़ी कर करके देख रहा है कि ये मुझे कुछ खिला देगा, पर इसको क्या पता मैं भी जैसा एक कंगाल इंसान हूँ। तो भाई अभी हम आ गए शाही दरबार, मतलब रेस्टोरेंट में आ गए। मैं हमेशा नाम ले लेता हूँ शाही दरबार। ये सप्टेन को मैंने बोला भाई तू कुछ खिला दे, हमको पता ही हमारा बजट डाउन रहता है, लेकिन ऐसा बात नहीं है, हाफ किया 50-50। हाँ 100 रुपये जुगाड़ करके लाया हूँ इसको, बता भी देते ना, आपको शक रहता है कि हम अमीर बंदे, ऐसा कुछ नहीं। मैं बोल रहा बालू खा रहा है मोमोज फ्री में। यार क्या ऑर्डर किया तूने? क्या यार बर्गर का नाम नहीं आता तुझे? भाई बर्गर का 2 बार बकर नहीं है, बर्गर है, बर्गर। ये क्या कर रहा है पता है? ये क्या कर रहा है? नाटी हो रहा है। ये मज़े कर रहा है, ये चिल कर रहा है, ये तो शौक में गया। ये बर्गर डिप्रेशन में चला गया। हाँ। बाकी ये मज़े ले रहे हैं तो एक सैड है। ये दोनों गुस्सा हो रहे हैं, मतलब मारे चले एंग्री हो रहे हैं, एंग्री। ये दोनों पता क्या हो रहे हैं? पिघल रहे हैं। ये क्या कर रहे हैं? ये भी चिल कर रहे हैं। चिल और सप्टेन क्या कर रहे हैं? आके ये क्या टेस्ट ले रहे हैं, स्वाद ले रहे हैं, स्वाद। भाई घर में ना यार मन नहीं लग रहा था कसम से, तो रात में सोचा था स्कूल लग जाएगा, लेकिन रात को पता चला कि जो हॉलीडेज हैं और ज़्यादा बड़ी। गवर्नमेंट का जितना शुक्रिया अदा करें उतना। तो आजकल ना ऑटो पे आते जाते हमारा लगा हुआ है, तो जो हमारी गाड़ी है वो एक्चुअली सीज़ हो गई है। मतलब सीज़ कहाँ पे हो गई है? ट्रैफिक वालों के पास नहीं, घर में। अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। मेरा सप्टेन का ऑर्डर आ गया फाइनली। क्या सप्टेन? ये इसकी तो बकर बोल रहा था, ये बर्गर था। बगर। ये डिप्रेशन में गया हुआ था ना अभी। हैंडसम नहीं हो भाई। मैंने अपने बाल बढ़ाने शुरू कर दिए, हम देखते हैं मेरे बाल कितने बड़े होते। बिल्कुल अब हम कटिंग नहीं करेंगे बालों। गाइस वाज अली का मुकाबला करें, वाज अली का मुकाबला करेंगे बाल बड़े करते। भाई इतनी मस्त और अच्छी वीडियो तेरी बनती है भाई। जब भी मैं यहाँ पे आता हूँ ना, इस जगह पे बहुत अच्छी वीडियो बनती है। मेरे साथ कोई भी होता है ना, कोई भी होता है, तो देखना यहाँ पे जिस जगह पे तू बैठा हुआ है ना, यहाँ पे बहुत अच्छी वीडियो आती है। अच्छी पता नहीं इस लाइट का कमाल है। भाई पूरी तरीके से थक गया, अभी इसको बकर नहीं ख़त्म हो रहा। सब अभी थोड़ी देर में हम फिर वापस घर चले जाएंगे। आपको पता ही है आजकल ऑटो पे आना जाना होता है, थोड़ा लेट हो जाता हूँ। टाइम का भी पता ही नहीं चलता, कब कहाँ किधर निकल जाता है कोई पता नहीं। कितना टाइम हो गया? अभी 3 बज गए, अभी इधर ही 3 बज गए, पता नहीं चल रहा। अभी 4 बज जाएंगे भाई, निकलते हैं यहाँ से घर। बैगन भाई टाइम को रोक के रखो, टाइम रुकता नहीं है किसी के लिए, भागता है। टाइम का कहना है या खुद बदल जाओ अच्छा रहेगा। मैं बदल गया ना, आपके लिए बड़ा बदलाव, इसलिए वक्त से पहले खुद को बदलना सीखो। एक शायरी हो जाए, शायरी लेट हो गए तो आगे का ब्लॉग हम आगे चल के कंटिन्यू करते हैं, अगर हो सका तो, नहीं तो ये ब्लॉग यहीं पे एंड है। एंड नहीं आजा वो तेरी एंड लगी हुई। तू केड़ा बदमाश है वे, तू है बदमाश। फाइनली सब काम ख़त्म कर दिए। जब देख पहले वीडियो क्लियर आ रही है, तो अभी हम जा रहे हैं घर। तो एक सुनसान सी गली है, संडे को ना यार कुछ भी रश नहीं है, क्या ही पब्लिक रिएक्शन शूट करेंगे। तो हम फिर आएंगे जब अच्छी क्राउड होगा, पब्लिक जब मार्केट में रश वगैरह होगा, तो तब आएंगे, आके अच्छी सी तगड़ी सी पब्लिक रिएक्शन पे वीडियो शूट करेंगे। ठीक है ना? ठीक है डन। ये मोमोज में घर लेके जा रहा हूँ अकेले किसी ने मांगे यार, मैं हेलो कौन है यहाँ पे? क्या कर रहे हो आप? क्या कर रहे हो? चैटिंग करने से स्कोर बढ़ते हैं। अगर गाइस आपको पता है कमेंट में बता दो इसको। भाई ये बंदा भी क्या पूछ रहा है कि स्कोर किससे बढ़ते? स्नैपचैट पे इसने बोला स्ट्रीक भेजने से, ये बोलता है चैटिंग करने से नहीं भेजते, बढ़ते। सो भाई हमारी सेवा के लिए इसने एक चॉकलेट क्यों सी एनर्जी बार पहली बार खा रहे हैं। ये अमीर लोग, पता है आपको, बिजनेसमैन। अभी ये अमेज़ोन से इतना अमीर हो जाएगा ना, दिनों दिन पता नहीं चलेगा आपको।
सो भाई ये नीचे, यहाँ से नीचे इसकी शॉप है, ऊपर इसका छोटा सा स्टोर है। मैं तो सिप्टेन देख के आया कोई बड़ा सारा स्टोर होगा यार, ये क्या है। लेकिन फिर भी अच्छा ही जो माल लाते हैं यार, अच्छा ही माल लाते हैं यहाँ।